आज मैं बात करूँगा ब्रोकअप टी। एक ब्रोकअप डीएम सिरप होता है। अगर आपको सर्दी हो गई है, अगर आपको सूखी खांसी आती है या आपको गीली खांसी आती है, तो आप इस सिरप को बहुत आराम से ले सकते हैं। इसका प्राइस 65 रुपीज़ है। ये आपको ए- कम से कम 10 ml लेना है। आपको दिन में 2 बार लेना है। आपको सूखी खांसी आ रही है या आपका सर्दी बहुत ज़्यादा हो रहा है, आपको सांस लेने में परेशानी होती है, या आपको दमा की शिकायत है, या आपको ब्रोंकाइटिस की शिकायत है, या आपको बहुत ज़्यादा सांस लेने में परेशानी होती है, आपका आपको इस स्थिति को सुधारेगी। इसी तरह से आप इसको ले सकते हैं। ठीक। तो इस तरह से काम करती है दवा। अब बहुत अच्छी दवा मानी जाती है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।